इन पंछियों की आवाजें बहुत ज्यादा डेंजरस हैं और लास्ट वाली सुनकर तो आत्मा कांप जाएगी। सबसे पहले सुबिल, जिसकी आवाज कुछ ऐसी है और इसकी आवाज सुनकर ऐसा लग रहा है जैसे कोई आतंकवादी अपने AK-47 लेकर घुस आया हो। और अब ये कीवी, जिसकी आवाज किसी डायनासोर की तरह लगती है। और अब लास्ट में है लून, जिसकी आवाज अगर कोई अकेले जंगल में आधी रात में सुन ले तो उसका क्या होगा।